दुनिया के इस कठिन मंच पर एक प्रदर्शन तुम दिखला जाना, कठपुतली नहीं किसी खेल की, तुम स्वतंत्र मंच पर परचम लहराना। चाहे हो धरती, चाहे हो आकाश, मन में हो अगर कुछ कर गुजर जाने की आस, अपने आत्मविश्वास के हौसलों से पहुंच जाओगी तुम चांद के पास। तुम जगत जननी कहलाती हो, जिम्मेदारियों से नहीं घबराती हो, बहु प्रतिभावान का गुण तुम में, अपना हर रोल बखूबी निभाती हो। जिस क्षेत्र में भी उतरोगी अपना सर्वश्रेष्ठ कर दिखलाओगी, देश की आन बान और शान में चार चांद लगाओगी। औरों से अलग हटकर कुछ अलग करके जाना है, उठो चलो और कदम बढ़ाओ, तुम्हें नारी जीवन सार्थक बनाना है। माना दुनिया का मंच कठिन है, पर इस पर डटकर तुमको रहना है, अपने प्रेम पूर्ण व्यवहार से ज्योतिर्मय जग को करना है। सभी नारी शक्ति को समर्पित। धन्यवाद।